बस बिल्कुल लूज रखिए। एक और लूज, बस उल्टा हो जाइए, पेट की ओर। बहुत ज़्यादा यहाँ पे ना वहाँ पे दिख भी रहा है। वहाँ तक ज़्यादा रहता है, खास में वहाँ ये जो है ना 2-3 डिस्क, अभी आपको राहत मिलेगा। एक सांस लीजिए, छोड़िए, एक और सांस, छोड़िए, एक और सांस लीजिए, छोड़िए, एक और सांस, छोड़िए, चापिए मत, छोड़ दीजिए पूरा सांस, ठीक है। फिर से एक सांस लीजिए, छोड़िए, बस छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए। एक साइड करवट लीजिए। एक सांस लीजिए, छोड़िए, एक और सांस लीजिए, छोड़िए, बस एक सांस लीजिए, छोड़िए, बस ऐसे में दर्द हो रहा है। अच्छा ठीक। एक सांस लीजिए, छोड़िए, बस लूज, लूज लूज लूज, ढीला,
करवट लेके बैठ जाइए। कर दिया, यहाँ पर कर दिया। एक मिनट हो गया, फिर मैं छट जाइए। इसको कमर कर दिए, तो दबा के रखिएगा, ठीक है। दबा के रखिएगा, पीछे धक्का दीजिए क्यों से हमारे हाथ में, दीजिए दीजिए और ज़ोर से दीजिए, बस इसको दीजिए, दबा के रखिएगा, पीछे धक्का दीजिए, दीजिए बस। यहीं पे खड़े रहिएगा, ठीक है। एक सांस लीजिए, मुंह से छोड़िए, बस। अब थोड़ा चल के देखिए, वॉक कीजिए। कैसा लग रहा है? ठीक है। दर्द बुझा है अभी? नहीं, कल ऐसे करते हैं ना, अभी दोबारा भी और आपको आना है, ठीक है। दोबारा आप आइएगा, आपको पूरा रिजल्ट मिल जाएगा, ठीक है।